आप सभी का हार्दिक अभिनंदन आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी गुरु मंत्र में। आप सभी के काफ़ी ज़्यादा डाउट्स आ रहे थे यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर जिसका एग्ज़ाम 2025 में हुआ है। टाइपिंग टेस्ट कब होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, पहले डीबी होगा या टाइपिंग टेस्ट, रिजल्ट कब आने वाला है, कौन सा सर्टिफिकेट मान्य होगा। तो इस वीडियो में आपके ये सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। आइए सबसे पहले क्वेश्चंस लेते हैं। टाइपिंग टेस्ट कब होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, पहले डीबी होगा या टाइपिंग टेस्ट। इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर्स एक साथ मैं आपको देने चाह रहा हूं। अगर बात की जाए 2023 में जो भर्ती आई थी उसमें टाइपिंग टेस्ट प्लस डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सेम डे पे हुआ था, और 2027 में जो वैकेंसी आई थी उसमें सबसे पहले टाइपिंग टेस्ट हुआ था और उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था। लिखित परीक्षा में न्यूनतम 40% अंक प्राप्त करना अनिवार्य होगा। जो आपका रिटन एग्जाम हुआ है उसमें आपको 40% मार्क्स लाना कंपलसरी है। परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर उतनी संख्या में जितनी अपेक्षित हो अभ्यर्थियों को कंप्यूटर टंकण परीक्षा हेतु बुलाया जाएगा। कंप्यूटर टंकण की गति हिंदी में न्यूनतम 25 शब्द तथा अंग्रेजी में 30 शब्द प्रति मिनट होनी आवश्यक है। पूर्वोक्त गति के साथ 85% की शुद्धता पर अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया जाएगा। हिंदी टंकण यूनिकोड इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड पर आधारित होगा। अब यहाँ पे देखिए डीवी के बारे में आपको डिटेल बताई जा रही है। टंकण परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों से अभिलेखों की समीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। कुल रिक्तियों की संख्या को दृष्टिगत रखते हुए बोर्ड द्वारा योग्यता के आधार पर एवं राज्य की आरक्षण नीति के अनुसार इस परीक्षण के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या का विनिश्चय किया जाएगा। तो सबसे पहले आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। जो लोग रिटन टेस्ट में 40% मार्क्स ऑब्टेन करते हैं और उसके बाद कट ऑफ लगेगी आपकी, और उसके बाद आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, और इस टाइपिंग टेस्ट को पास करने के बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए बात की जाए कि कौन से सर्टिफिकेट्स हैं जो मान्य होंगे। आइए इनका भी डिटेल देखते हैं जो आयोग के द्वारा दी गई है कि कौन कौन से सर्टिफिकेट्स हैं जो मान्य हैं यूपी पुलिस कंप्यूटर ऑपरेटर भर्ती के लिए। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन में अगर सर्टिफिकेट्स की बात की जाए तो NIE LIT DOEACC से आपको कम से कम 1 वर्ष का O लेवल कोर्स आपका मान्य रहेगा। साथ ही साथ केंद्र सरकार, राज्य सरकार या किसी बोर्ड, विश्वविद्यालय, UGC, NIE LIT DOEACC से मान्यता प्राप्त किसी सरकारी निजी संस्थान से 10+2 के उपरांत कंप्यूटर में कम से कम 1 वर्ष की अवधि की निम्नलिखित पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। मीन्स आपके नीचे ये जो सर्टिफिकेट्स दिए हैं ये सब आपके वैलिड रहेंगे। इसकी अवधि 1 वर्ष होनी चाहिए, इससे कम की अवधि में आपका ये सर्टिफिकेट मान्य नहीं रहेगा। तो आपका सबसे फर्स्ट सर्टिफिकेट है ये DOAP, इसका फुल फॉर्म आप देख सकते हैं। फिर DOMA, ADC, ADCA। नेक्स्ट सर्टिफिकेट है आपका ADCH, ADCP, DCA, DCFA, DCS, DCTT, DIP, DISA, DISM, DIT, DST, DTP, MDCA, MDCISM, MDIT, MOMSP, CINSN, ADC, ST, ADHN, ADI, ADP, ADSE, AITT एंड PGD CWD। तो ये सभी आपके कोर्स वैलिड रहेंगे। O लेवल के समकक्ष इन कोर्सों को माना गया है। नेक्स्ट पॉइंट आपको दे रखा है केंद्र सरकार, राज्य सरकार, किसी बोर्ड, विश्वविद्यालय, UGC, NIE LIT से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्थान 10+2 या स्नातक के उपरांत की जाने वाली कम से कम 1 वर्ष की अवधि का PGDCA ADCA पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। आपका PGDCA और DCA ये वैलिड रहेगा। उसके बाद आपका UPDESCO से उत्तीर्ण 1 वर्ष का DIT डिप्लोमा इन इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पाठ्यक्रम ये भी आपका वैलिड रहने वाला है। स्नातक स्तर पर एक विषय के रूप में कम से कम 1 वर्ष कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर एप्लीकेशन ये भी आपका वैलिड रहेगा। BSc IT MCA BTech A लेवल B लेवल C लेवल के कंप्यूटर कोर्सेस और आपका BCA MCA
साइबर लॉ एंड सिक्योरिटी, बीएससी में कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में कम से कम किसी एक वर्ष में हो। तो ये सब लोगों के भी सर्टिफिकेट वैलिड रहने वाले हैं। इनको भी ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा। केंद्र सरकार के द्वारा किसी बोर्ड, विश्वविद्यालय, यूजीसी, ईएलआईटी, डीओसी से मान्यता प्राप्त सरकारी निजी संस्थान से हाई स्कूल के उपरांत कम से कम एक वर्ष की अवधि का कंप्यूटर में डिप्लोमा पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। नीलेट से मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन से कंप्यूटर में कम से कम एक वर्ष की अवधि का पाठ्यक्रम उत्तीर्ण हो। आईटीआई से 52 सप्ताह का कंप्यूटर ऑपरेटर एंड प्रोग्रामिंग असिस्टेंट, जिसको कोपा कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में। तो जिन लोगों ने कोपा कर रखा है आईटीआई से, ये सब भी ओ लेवल के समकक्ष माने रहेंगे। 3 वर्षीय डिप्लोमा कंप्यूटर इंजीनियरिंग, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, ये सब भी ओ लेवल के समकक्ष माने रहेंगे। अगर लास्ट क्वेश्चन की बात की जाए कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है, तो दिसंबर के आखिरी सप्ताह में आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए रिजल्ट देखने को मिलेगा, या फिर जनवरी के पहले सप्ताह में आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए रिजल्ट आउट कर दिया जाएगा। आपके सभी डाउट्स इस वीडियो के माध्यम से क्लियर करने का प्रयास किया गया है। अगर अभी भी आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है, हमारा प्रयास कैसा लगा है, आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद साथियों।